श्री विजयनगर में लगातार हो रही मूसलाधार बारिश से जनजीवन अस्त व्यस्त हो गया है। आरसीबी कॉलोनी स्थित आवासीय क्वार्टर भारी जलभराव और जर्जर स्थिति के चलते भरभराकर गिर गया। चैनल के संवाददाता मौके पर मौजूद रहे और पूरी स्थिति को कवर किया। गनीमत रही कि हादसे में कोई जनहानि नहीं हुई, लेकिन लोगों में भय का माहौल है।